हाँ जी, की हाल है जी सारिਆਂ ਦਾ जी। अज अपनी गड्डी दे प्रॉब्लम आ रही है जी, मैं तुहानूं दिखाना। अज अपनी गड्डी दे आ देखो तुसी स्टीयरिंग की प्रॉब्लम आ रही है। देखो जिवें आपां हिलांदे हैं ना, आ देखो आ चीज़ तुहानूं जो पता लगे, आ देखो आ चीज़ की आवाज़, ठीक है जी। आप अज सैट करावेंगे, मैं तुहानूं दसदा। मैनूं लगदा क्रॉस उड़िया होया इहदा स्टीयरिंग का, जो काम नहीं करता चंगे तरीके नाल, ठीक है जी। बाकी एक दो होर भी चीज़ करावें, जिवें आ करेटा दे हॉर्न है, हेला दे आंदे जो, ठीक है जी। वो हॉर्न है, आ भी आपां बदलवावेंगे। उसदे बाद देखते हैं चेक करके भी की बनदा, ठीक है। ओके हाँ जी, आ तुसीं देख सकदे हो क्रॉस खोल लिया जी इहदा, पर आ तुसीं देख सकदे हो, पर इहदे क्रॉस दे विच कोई दिक्कत नहीं हैगी, जिवें कोई प्ले वगैरह नहीं हैगी, सारी एन ओके रिपोर्ट है। तो हुण इहदा जिहड़ा स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग खलवा रहे हैं, ठीक है जी। तो जिहड़े हॉर्न है, हॉर्न भी हुण लवाने, पहला हॉर्न वर्क नहीं करते चंगी तरह, ठीक है जी। हुण आ तुसीं देख सकते हो, ठीक है जी। तो उन्होंने फिर बाद में चैक भी कराऊंगा मैं थानू ला के। आ तो पूरी है ना, इधर तो जोड़ा वर्क कर दिया, प्रॉपर वर्क कर रहा। हाँ देखो तुसीं देख सकते हैं, आवाज़ नहीं हैगी, ना प्ले है बिच, ठीक है जी। बाकी हुण अगे तुहानूं दिखाने क्या बनता। हाँ जी, आ तुसीं देख सकते हो जी, आपां ने हॉर्न भी लाते, आ हेला दे हॉर्न है जी, ठीक है जी। हुण आ बाई मारेगा, बस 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 करेटा दे हॉर्न है जी आ, ठीक है जी। बाकी जो दूए हॉर्न सीगे वर्किंग तो वह भी प्रॉपर कर रहे थे, क्योंकि वो थोड़ी प्रॉब्लम सी वो फिर जो थिंबल होंगी है वो खराब सी थिंबल, तो सिंबल चेंज करके हुण वो भी हॉर्न वो मैं दूजी गड्डी दे चला दूंगा। तो बाकी हुण स्टीयरिंग का जोड़ा अपना काम है वो खोलिया होया जी। बाकी हुण देखते हैं की बनता जी। हाँ जी, तुसीं देख सकते हो जिहड़ी चासी है उतर गई नीचे, ठीक है जी। हुण मैं तुहानूं प्रॉब्लम दसूँगा भी किहड़ी प्रॉब्लम है। एक मिनट खुल जाएगा, फिर तुहानूं दिखाना है जी। परां नूं करी थोड़ा स्टीयरिंग, परां दिखावां फिर होर कर दे, होर हो जाएगा ना। हाँ चलो, आ देखो हुण मैं तुहानूं दिखाना भी किहड़ी प्रॉब्लम आती है। असली स्टीयरिंग दी बहुत घट प्रॉब्लम आती है तो आ भी स्टीयरिंग की प्रॉब्लम, बस इसदा बुश कट गया। हुण मैं तुहानूं दिखाना भी प्ले कैनी है इहदे च, एक ना खुल जाता है। कहीं इधर ही आ देखो जी, हुण आ देखो, आ देखो एक मिनट छड़ दे, आ देखो प्ले ने नहीं, आ देखो प्ले तुहानूं दिख रही होनी, आ देखो ला रहा मैं, आ देखो कितनी प्ले है। आ प्ले नहीं होनी चाहिए इहदे विच जी, आ देखो इस प्ले कारण अंदर जिहड़ा बुश है ना, इहदे अंदर बुश हुंदा एक, वो खराब हो गया बुश, क्योंकि काफ़ी चल गई गड्डी, उस करके बुश वो खराब हो गया। हुण इहदा बुश पावेंगे, फिर थानूं गड्डी दा दिखाना चला के गड्डी, जिहड़ी स्टीयरिंग की आवाज़ आती सी थानूं दिखाई है मैं पहले, वो आवाज़ बंद हो जूगी इहदे नाल। आ देखो, ठीक है जी। आ देखो किन्ना इधर बुश, बाकी की आ भी इहदी प्रॉब्लम हैगी है। आ देखो आ भी थोड़ी हिल रही है, आ भी देखते हैं, आ भी बदल देंगे फिर इहदी एंड राड कहने। ओके हाँ जी, तुसीं देख सकते हो जिहड़े बुश की तो प्रॉब्लम है भी हैगी, एक आ भी देखो आ भी प्रॉब्लम हैगी है जी। आ देखो जिहड़ी फ्री है ना, थोड़ा फ्री भी है, देखो आ देखो आवाज़ आ रही है, तुहानूं आवाज़ चेक कराना मैं। आ देखो जी, आ आवाज़ आ रही है जी। आ देखो इनू मैं घुमा रहा, देखो आ इहदी प्रॉब्लम है जी। हाँ जी, तुसीं देख सकते हो जी, इहदे विच अपने नवां बुश लवा दिया जी, ठीक है जी। आ देखो पुराना बुश, जिहड़ा पुराना बुश सीगा आ वाला सीगा जी, पुराना बुश, इहदे च नवां बुश लवा के, ते जिवें आ देखो पहलां प्ले सी, हुण प्ले नहीं हैगी, 1% भी प्ले नहीं हैगी, ठीक है जी। आ देखो जी, आ भी एन पूरा, आ देखो आ भी पूरा टाइट हो गया जी। आ देखो जी, पहला बड़ा औखा घूमदा, पहला बड़ा सौखा घूमदा सीगा, हिलदा भी सी। आ देखो पूरा टाइट हो गया जी हुण, ठीक है जी।
ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ। ਦੇਖੋ ਹੈਗੀ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਭੋਰਾ ਵੀ, ਆ ਦੇਖੋ ਹਿਲਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ। ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿੰਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀਗੀ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਆ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਭੋਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਦੀ। ਆਈ ਦਾ 2-3 ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੁਸ਼ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦਾ, ਬਾਕੀ 1-2 ਹੋਰ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨਵੀਂ ਪਈ ਆ ਜੀ। ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਆ ਖੱਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦ ਗਿਰਦੀ ਸੀ ਗੱਡੀ ਬਹੁਤ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਉਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਆਵਾਜ਼। ਬਾਕੀ ਆਈ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਹੌਰਨ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਆ ਦੇਖੋ ਹੌਰਨ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਓਕੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਓਕੇ।